तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बुलेट का आवाज़ बिना साइलेंसर के कैसा लगता है। तो इसका आवाज़ कुछ इस तरह लगता है। और अब हम इस पर इंस्टॉल करते हैं इंदौरी। तो इंदौरी के बाद इसका कुछ आवाज़ प्योर ओल्ड बुलेट जैसा डुग डुग होगा, वो भी देखती है।